Thank you. Okay, guys, we can start. We would first start with the teaser for a quick recap. I would request everyone here to please sit. Yeah? Guys, are we ready for the teaser? Yeah. All right, then. Let's hit it. Art was screen by nazar aata hai. And already aapne teaser mein dekh liya, and you'll see it very, very soon in the trailer as well. And let's get started to start off with. I'll just request the CEO of Fox Pictures to please, Fox Studios to come on this. We don't have a stage, but yes, to take the mic. Please give it up for Mr. Vijay Singh. Media friends, a very warm welcome and thank you for your patience. I think all of you are aware that we at Foxstar are doing quite a few films. So I can confidently tell you that very rarely comes a story, and perhaps once in a lifetime comes such a special story. It's so true, but it's so unbelievable. And you know, you find yourself, you're almost pinching yourself to say, when you say, wow, is this something one person can go through in one life? So, yes, and this, and Sanju is that rare story, and what makes it that much more special is that it is in the hands of a master craftsman director, Raju Hirani. So we at Foxstar are very, very proud to present Sanju, and even more proud of our collaboration with two geniuses. There's Vidhu Vinod Chopra and Raju Hirani. It can't get better than that. And to now sort of present to you the trailer and tell you a little more about it, I want to call my good friend, and he's absolutely unmatchable. He's 1 in 7 billion, Vidhu Vinod Chopra. सबसे पहले तो ये कहूँगा जो जो ये कह रहा है सच कह रहा है क्योंकि इसने कल फिल्म देखी है तो ये बिल्कुल इसने झूठ नहीं बोला है और उस दिन वैसे टीजर रिलीज पे आप लोगों में कितने लोग थे काफी लोग थे ना तो वो सब रिपीट करने की जरूरत नहीं है कि फिल्म क्यों बनी कैसे बनी बननी चाहिए थी कि नहीं बननी चाहिए थी वो सब अब मैं नहीं कहूँगा क्योंकि मैं उस दिन कह चुका हूँ आज मैं सिर्फ एक बात कहूँगा जो उस दिन मैंने नहीं कही कि कोई भी फिल्म जो होती है वो अकिरा कुरुसावा ने कहा हमारे ऑफिस में हर जगह लिखा हुआ है बड़ा बड़ा कि अ फिल्म इज अ कोऑपरेटिव वर्कफोर्स बेस्ड ऑन इंडिविजुअल ह्यूमन टैलेंट तो इंडिविजुअली जो टैलेंट राजू का है जो रणबीर का है वो मेरा नहीं है जो मेरा है वो परेश रावल का नहीं है वो मनीषा कोराला का नहीं है दिया का नहीं है सोनम का नहीं है तो ये अलग अलग टैलेंट जो हैं जब ये साथ में अच्छे ही इंटेंशन से ऑनेस्टी से जुड़ते हैं तो एक कोऑपरेटिव वर्कफोर्स बनता है और उस कोऑपरेटिव वर्कफोर्स से ही अच्छी फिल्म बनती है ऐसा मेरा मानना है ताली बजाना चाह रहे तो बजा दीजिए नहीं क्यों और आज का जो मैं ट्रेलर में आई वॉन्ट टू प्रेजेंट दैट कोऑपरेटिव वर्कफोर्स टू यू देयर इज सोनम इज हेयर परेश इज हेयर अपार्ट फ्रॉम विक्की कौशल इज हेयर you know, Diya is here, Manisha is here, all of them. And also when they talk of acting, when we say Ranbir Kapoor has done a great job, please remember an actor is reacting to the other actor. Ek achhe actor ke saamne, aap ek ghatiya actor khada kar dein. Jaise aap mere saamne koi ghatiya journalist khada kar dein, toh main jawab kya dunga, shut up hi bolunga. तो इंटरैक्शन जो होगी उसी से अच्छा सवाल जवाब होता है उसी से अच्छी चीज़ें निकलती हैं तो रणवीर के सामने आपने अगर उसकी परफॉर्मेंस की तारीफ की है तो जो उसके सामने के कलाकार हैं जैसे परेश है सब है सोनम उनकी मैं आज तारीफ करना चाहूँगा क्योंकि उन सब की वजह से ये फिल्म बनी और ये बिल्कुल कोऑपरेटिव वर्क फोर्स है आप कभी आएँ हमारे ऑफिस में तो देखेंगे कुछ ज़्यादा लोग नहीं है जितने हैं सब के सब हमको फिल्म का वो जो चाय बनाता है वो भी कहता है सर ये शॉट ठीक नहीं है तो ये फिल्म वैसे बनी है अब
ये और नहीं कुछ ज्यादा मैं आपको भी ट्रेलर दिखाता हूँ तो let's show the trailer please guys please give it up for them हाँ जी कैसा लगा ट्रेलर हाँ क्या है हाँ थोड़ा जोर से बोलिए ना thank you so much so let me call Raju Hirani who's responsible for what you saw just now so let Raju come and talk first Good afternoon, everybody. Thank you for being here. कैसा लगा मुझे भी बताइए ना मैंने I guess at the moment the only emotion I'm enveloped with is of gratitude and thankfulness. Thankfulness for life to be so kind. आपने जो देखा ये यहाँ पहुँचने में इसकी शुरुआत होती कई सालों पहले It starts with a word, with a thought. So first of all, thank you to Sanju for sharing that one little thought, which finally became a film. और शुरुआत हुई तो फिर लोग जुड़ते जाते हैं जैसा विनोद ने कुछ देर पहले कहा कि how it's a collaborative effort. So in that journey, people keep joining you from one to two to three to hundreds. And we all finally live together, breathe together, laugh together, fight together. And then the film reaches where it reaches. Fight together में मेरी तरफ देखा आपने नोट नहीं मैंने कहीं नहीं देखा So a big thank you to the entire cast and crew. Some of them are here. Some of them are still working in sound studios and DI and everywhere to finish the film. Without them, this film could not have been there. And we have a lot of the cast here. Some of them are not here. I miss them. Like one, Anushka is not here. Baman is not here. Anushka is shooting in US. But a lot of them are here, so I would like to call all of them one by one, and so you all can interact with them. So Paresh ji first. And it's Paresh ji's birthday today, so I have to wish him. Manisha ji. Thank you. That's Sonam, Vicky, Dia, and finally Randhir. So, The character of Salman in the film. देखिए विकी सलमान नहीं है फिल्म में ये मैं आपको बता सकता हूँ। I agree. विकी is actually a mix of संजू के कई फ्रेंड्स हैं, उनकी लाइफ का एक तरह से मिश्रण है, और एक स्पेसिफिकली एक संजू के बहुत ही अजीज दोस्त हैं जो USA में रहते हैं, उनका नाम है परेश। Majority of his character traits, his personality is from Paresh's life. Hi. Next question. Hi, this मेरा नाम आलोक है आपके लेफ्ट में हाय सर ट्रेलर बहुत ही बेहतरीन है आपने ट्रेलर को देखा रणवीर सर आपका क्या रिस्पांस है आपको आप कैसे समराइज करेंगे इस तीन मिनट और तीन सेकंड के ट्रेलर को आई थिंक इट्स वेरी हार्ड टू समराइज क्योंकि हम इस फिल्म पे दो साल हमने काम किया है यू नो यू फील के जो ट्रेलर होता है वी ट्राई एंड रिप्रेजेंट द बेस्ट वर्जन ऑफ द फिल्म ताकि वो हम ऑडियंस को उत्साह सके बट आई ऑलवेज हैड बिलीव इन द स्क्रिप्ट इन द फिल्म In Raju sir's vision, so it's way bigger than the trailer for me. You know, trailer is just a short window of what's going to come in the film.
डायस पे आज बहुत सारे एक से बढ़कर एक सितारे हैं. मैं चाहूंगा कि संजय दत्त आपकी जिंदगी में कितना अहमियत रखते हैं, किस तरीके से आप लोगों ने संजू को जाना, अगर आप लोग बता सकें. विदु सर अगर आप शुरू करें और विजय सर एंड करें. देखिए संजू को असल में जब वो संजू पहली बार जेल गया था, मैं उसको जानता नहीं था, तो उस वक्त अगर आपको याद हो, इन सबको याद होगा जो बैठे हैं, उसको ब्लैकलिस्ट कर दिया था. तो मैं संजू को जानता नहीं था, मैं उनके घर गया और मैंने एक फिल्म अनाउंस की और मुझे भी ब्लैकलिस्ट कर दिया. इंडस्ट्री ने ही ब्लैकलिस्ट किया. तो वो फिल्म हमने अनाउंस की, फिर जब संजू जेल से निकला तो उसने मुझे फ़ोन किया तो कहता कि मैं फिल्म बनाऊंगा आपके साथ. मैंने कहा भैया मेरी तो फिल्म है ही नहीं. उनका आपने तो अनाउंस किया. मैंने कहा यार वो तो मैं आई टुक अ स्टैंड बिकॉज टिल यू आर प्रूव्ड गिल्टी, टिल एनीबडी इज प्रूव गिल्टी इज इनोसेंट. तो उसको थोड़ा समझ में आया, थोड़ा नहीं आया. फिर वो घर आया और दैट्स द फर्स्ट टाइम आई मेट हिम एंड ही सेड दैट वी विल वर्क टुगेदर. मैंने कहा नॉट नाउ, इट वॉज जस्ट अ स्टैंड आई टुक. देन वी वर्कड विद हिम फॉर मेनी फिल्म लाइक मिशन कश्मीर, एकलव्य, मुन्ना भाई. सो संजू इज लाइक अ पार्ट ऑफ आर लाइफ. मगर जो इम्पॉर्टेंट बात मैं कहना चाह रहा हूँ कि जब मैंने ये फिल्म की कहानी सुनी, जब मुझे अभिजात जोशी और राजू ने सुनाई, तो जिस संजू को मैं जानता था, मुझे लगा कि मैं संजू को जानता ही नहीं हूँ. क्योंकि ये कहानी जो है और सच कहानी है, ये इतनी आगे है उस संजय से जो मैं 20 साल से 15 साल से जानता हूँ कि इट्स अनबिलीवेबल. और ये मेरा संजू के साथ. दिया मनीषा जी एक एक करके प्लीज अगर आप लोग दे दो. मैं संजू सर कहती हूँ उन्हें. उनके साथ मैंने काफी फिल्में की हैं और हमेशा मेरा एहसास उनके साथ इंटरेक्ट करते हुए यही रहा है कि ही इज बिन एक्सट्रीमली वार्म, अफेक्शनेट, काइंड, जेनरस. एंड जब मैंने ये फिल्म की स्क्रिप्ट सुनी तो इट जस्ट ब्लू माई माइंड. आई कुडंट बिलीव हाउ लेयर्ड and how detailed this narrative was, and it revealed, you know, aap jab industry ka hissa hote hai, to you hear things about people, but when I heard the script, I heard things that I had never heard before, and that was just remarkable about it. And I felt like, for some reason, I feel closer to him now than I ever did before, and I feel more connected with him than ever before, and we all love him. Unanimously. The Baba that I know is all heart. And maine 3-4 filmein ki unke saath. He's always been like a prankster, happy, all heart kind of a person. And I'm really looking forward to seeing this film because there's many aspects of his life that I don't know, I didn't know. So I'm keen to watch this movie. Hello, mera sawal Ranveer ji se hai, yahan pe. First seat. Mujhe Akshay Khanna saab ka, I distinctly remember mujhe kuch 5 or 6 January को उनका SMS आता 2017 में, और देयर इज स्क्रिप्ट कमिंग योर वे, और ऐसा स्पिरिचुअल राइटिंग उन्होंने कहा मैंने कहीं देखा नहीं है. बाद में मैं मिला, मुझे बुलाया गया, मैं मिला, मैंने स्क्रिप्ट पढ़ी और बात बिल्कुल सही थी कि इतना स्पिरिचुअल राइटिंग हिंदी सिनेमा में कभी हुआ नहीं है. जबरदस्त स्क्रिप्ट थी. एंड मुझे राजू हिरानी के साथ काम करने का मौका मिल रहा था, मुझे माय फेवरेट एक्टर रणबीर कपूर साहब के साथ काम करने का मौका मिल रहा था, तो मेरे लिए विन विन सिचुएशन थी. तो विनोद भाई विल अग्री टू इट, मैंने पैसे की भी बात नहीं की. एंड आई एम इन दिस फिल्म, और मुझे, मैं समझता हूँ कि मैं बड़ा ही लकी आदमी हूँ कि मुझे ऐसी फिल्म मिली है, ऐसा किरदार करने को मिला उस बंदे का, कि जिस बंदे को मैं बिल्कुल तहे दिल से इज्जत करता हूँ उनकी. और ऐसा इंसान, मैं ये शायद कहूँगा कि थोड़ी ज्यादती हो जाएगी, लेकिन मैंने मदर टेरेसा को तो देखा नहीं है, लेकिन मैंने दत्त साहब को देखा है. ऐसे इंसान थे. हेलो, मेरा सवाल रणबीर
उसका सवाल ही नहीं खत्म हुआ, उसने बड़ा लंबा सवाल पूछा एक आदमी ने, उसने सबको एक ही में ले लिया। सो आई विल क्विकली सेड, मेरे लिए एज फिल्म मेकर्स हम सब ग्रीडी होते हैं कि ऐसा कोई कंटेंट मिले जो बहुत इंगेजिंग हो, एंटरटेनिंग हो, लोगों को हंसाए रुलाए। सो जब संजू से मैंने उनकी कहानी सुनी, तो एक कहानी तो जो है जो आप सबको पता है, काफ़ी प्रेस में उनके बारे में काफ़ी लिखा जा चुका है, सब एक कहानी जानते हैं, पर मैंने जो एक कहानी सुनी जिसमें एक फादर सन की स्टोरी थी, एसेंशियली ये वो चैप्टर्स हैं जो आपने नहीं कहीं पढ़े, तो आप फिल्म देखेंगे आपको लगेगा और दोस्ती की कहानी है, और हमने पूरी ईमानदारी से कही है, यानी जहां गलत है वहां गलत है, जहां सही है वहां सही है। सो फॉर मी इट वॉज ग्रेट टू गेट अ ग्रेट स्टोरी। I just wanted to work with Raju sir, so I said yes to the film. That and Vinod Angul's remakes, so anything. I just wanted to be a part. I've wanted to be a part of his production, and whatever films he's going to offer to me, I'll always say yes. So for the next 1 year, I'll be standing on stage with them only. So I'm very happy to be here, and I'm very happy to work with Ranbir after 10 years. Check. You okay? Hello. Check. आ रहा है? Okay. I think मैंने ये पहले बताया है क्योंकि एक साल से भी सर के बारे में बहुत बातें कर रहा हूँ। मुझे मैं छोटा था, फिर मेरे कबर्ड के वॉल पे संजू सर का पोस्टर था। And now today in front of all of you, I'm in his shoes, you know, looking at you, at trying to represent him. And I think in my life, I really want Sanju sir to like me. I know I can never be the man he is, I can never be the person he is. But in every which way that I go about in my career as a person, even through this film, I really want Sanju sir to like me, because I feel that he's a man that I respect a lot. I really look up to him. And I really hope that he feels that I have represented his life in a very honest and true way. आप सबकी तरह मैं भी उनकी फिल्में देखकर बड़ा हुआ हूँ, और मुझे अभी भी याद है क्योंकि हमारे घर में एक तस्वीर है जहाँ पापा बिफोर बिकमिंग एन एक्शन डायरेक्टर एज ए स्टंटमैन संजू सर के बॉडी डबल थे इन वन ऑफ हिज फिल्म्स। सो अभी भी मेरे पास एक तस्वीर है जहाँ उन्होंने सेम कॉस्ट्यूम पहना हुआ है एंड बिटवीन शॉट्स मट्टी में है और सब कुछ, वो तस्वीर मुझे अभी भी याद है। सो फॉर नाउ आफ्टर सो मेनी ईयर्स मुझे उनके लाइफ का प्ले करने का जो मौका है, Thank you. Shyam is here, Vicky's dad is here. Sir, give it up for Shyam Kaushal, sir. One of the top Sun directors in the country. And we also have Bhushan, sir, joining us from T-Series. Music release kar dega time par ke nahi, wo puch raha hu isko. Trailer pe to late aata. Okay, I think I've already said in the opening, I think as Fox, we are very, very privileged to present this very special film. It is everything you guys think you know and what you don't know. Ranbir, आपके राइट में यहाँ पे, this is Simran Singh here from Book My Show. बहुत बहुत बधाई आप सबको, ट्रेलर स्पेल बाउंडिंग और जो मेहनत है वो दिख रही है स्क्रीन पे। मेरा आपसे सवाल है, अपार्ट फ्रॉम बिल्डिंग एंड मेंटेनिंग द फिजिक, ऐसे मोमेंट्स रहे हैं दैट व्हाइल शूटिंग दिस फिल्म दैट इट आपको ऐसा लगा दैट इट्स टोल, मतलब इतना हमने ड्रामा देखा इस ट्रेलर में, हमने इतना ड्रामा देखा, सो वर एनी मोमेंट्स और वर एनी डेज पीछे? As an actor, you know, because I was very excited to play this part, so it doesn't bother you that much. But then while I was acting, I was really imagining what he must be going through. He happening to me. ये सब makeup है, खून उनका, या जो भी jail में हो रहा था, या whatever has happened in his life. So I think just thinking about what he must be going through was such a inspiration for me that the film was fairly easy, you know. And also to have such an incredible cast, to have Raju sir, everything was smooth sailing. Okay, Ranbir, एक और एक सवाल है कि has this film changed you as a person or improved you as a person? Because you are playing a character who has never gave up in his life. So has it improved you? I think subconsciously every character you play, and that's why you choose them, you want to imbibe certain qualities from them. And I think Sanju sir's life is such that we all can learn something from his mistakes. That's why he's given it so gracefully, ke these are the mistakes I made, you know. And so I think his mistakes is something that, you know, I can really understand and I can learn from. Hello, Ranveer ji, yahan pe, Aarti Saxena. Okay, here, first row. आप है ना एक साल से संजय दत्त को जी रहे हैं, तो वापस रणबीर कपूर बनने में अभी आपको कितनी प्रॉब्लम आएगी?
नहीं ऐसी कोई प्रॉब्लम हुई नहीं मैं सीधा एक फिल्म है ब्रह्मास्त्र उसमें घुस गया था एंड आई थिंक ऐसा बहुत होता है एक्टर्स के साथ क्योंकि व्हाइल वी आर प्रमोटिंग अ फिल्म वी ऑलरेडी वर्किंग ऑन अनदर फिल्म तो आई एम ऑलरेडी ऑन अनदर कैरेक्टर राइट नाउ सो इट्स थैंकफुली इट वाज स्मूथ फॉर मी अच्छा संजू जी ने ईमानदारी से बता दिया कि उनकी 108 गर्लफ्रेंड्स थी आप 308 अरे 200 की कैलकुलेशन रॉन्ग कर दी तो आपका अगर कभी बायोग्राफी बनी तो आप कितनी गर्लफ्रेंड ईमानदारी से बताएं नहीं मैं तो एक्चुअली अलाउ करूंगा ही नहीं आई डोंट थिंक मैं संजू सर के जैसे आई एम नॉट अ करेजियस मैन टू गिव माय लाइफ आउट सो ओपनली बट मेरी काउंट 10 से भी कम है तो मेरे पे बायोपिक नहीं बन सकती अच्छा इसके बाद आप कोई बायोपिक का आपको ऑफर मिला तो आप करना चाहेंगे बिल्कुल आई थिंक एनी स्टोरी दैट इंस्पायर्स अगर वो बायोपिक हो या फिक्शन हो एज लॉन्ग एज देयर इज अ स्टोरी टू बी टोल्ड आई वुड लव टू बी अ पार्ट ऑफ इट थैंक यू वेरी मच थैंक यू रणबीर प्रशांत फ्रॉम ईटीवी एक जो पोस्टर आया था अभी हाल ही में आपका और परेश जी का बहुत इमोशनल पोस्टर था उस सीन के बारे में बताएं और वो एक पोस्टर ऐसा था जिसके बारे में बहुत बातें हुई और लोगों के दिलों में घर कर गया वो उस खास सीन के बारे में कुछ बता पाएं अगर आई थिंक जैसे आपने ट्रेलर में भी देखा कि संजू सर एक ड्रग फेज से गुजरे ही वेंट सो डीप इनटू ड्रग्स दैट ही कम्प्लीटली लॉस्ट हिमसेल्फ ही कम्प्लीटली लॉस्ट पर्सपेक्टिव ऑफ लाइफ एंड ही एक्चुअली रॉकी के प्रीमियर के बाहर जब फिल्म चल रही थी ही वेंट टू हिज फादर एंड सेड के आई एम गॉन इफ यू डोंट सेव मी राइट नाउ आई वोंट बी एबल टू सर्वाइव एंड दैट्स व्हेन सुनील साहब रियलाइज दैट हिज सन हैज गॉन सो डीप इनटू ड्रग्स दैट ही डिसाइडेड कि यू नो इट्स टाइम दैट नाउ आई विल लिव माय लाइफ टू मेक माय सन ओके एंड ही टुक हिम टू अमेरिका टू रिहैब so that was a very important moment in Sanju sir's life. You know, it was a changing moment. He would have either died, or you would have survived. And I think he was very brave enough to want to fight the drugs. Raju sir, filmें जैसे आपने कहा कि एक idea होती हैं और एक बात से शुरू होती है. तो वो लम्हा क्या था जब आप इस फिल्म की शुरुआत हुई या इसके बारे में बातचीत हुई? उसके बारे में पूरा बता. देखिए, मैंने संजू के साथ दो मुन्ना भाई फिल्में की थी. पीके में भी उन्होंने एक रोल किया था. तो मुझे लगता था मैं संजू को जानता हूं, पर जब संजू परोल से बाहर आए थे कुछ वक्त के लिए तो मैं उनसे मिलने गया और तब मुझे पता लगा कि जो मैं संजू के बारे में जानता था वो उतना ही है जितनी दुनिया जानती थी. आई वॉज नेवर वेरी क्लोज टू हिम कि हम बैठ के कुछ रात को पार्टियां कर रहे हो. ही वॉज वर्किंग विथ मी और मैं उतना ही जानता था. तो जब वो परोल पे आए तो उन्होंने आई थिंक वॉज जस्ट वेंटिंग आउट, ऐसे खुल के बताना शुरू किया कि जेल में कैसे वक्त बीतता है. सो आई गॉट वेरी फैसिनेटेड विद इट. फिर उन्होंने अगले दिन फोन कहा कि क्या कर रहे हो, आ जाओ. फिर मैं अगले दिन गया. फिर उन्होंने, मुझे लगा पहली बार खुल के वो ऐसे बात करना चाहते थे, उन्होंने जब बताना शुरू किया तब मैंने अभिजात को फोन किया तीसरे दिन और वो अहमदाबाद में था. मैंने कहा अभिजात आ जाओ, यहाँ मैं जो सुन रहा हूँ वो कुछ मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने ऐसा कुछ सुना ही नहीं है. तो उसके बाद हम लोग 25 दिन रोज शाम को 5 बजे जाते थे उसके घर पे, 3 बजे तक बैठते थे और सुनते थे. वो रिकॉर्ड भी किया हम लोगों ने. तब मुझे लगा कि एक्चुअली उनके घर से जब निकलते थे तो हमको ऐसा लगता था कि हमने जिंदगी जी नहीं है. वी फेल्ट लाइक ड्वार्फ्स कि ये क्या जिंदगी है. और फिर वहां उस दौरान ऐसा लगा कि एक दिन सुनने के बाद दारू वारू पी के उन्होंने फोन किया कि हमने जिंदगी तो संजय दत्त ने जी है, हमने तो कुछ जिया ही नहीं. बड़ी बोरिंग लाइफ है हम लोगों की. हाय, संदीप हियर फ्रॉम ANI. सर, सभी को नमस्कार. मेरा सवाल है परेश सर से. एट द टॉप सर, सेंटर में, यहाँ पर काफी ऊपर हूँ मैं. मेरा परेश सर से सवाल है. सर, सवाल ये है कि आप रियल जिंदगी में अगर हम कहें तो आप खड़े हो जाएंगे प्लीज इफ यू डोंट माइंड. आप राजनीतिक करियर भी अभी आपने शुरू किया है और साथ साथ आप एक्टर भी हैं और लगभग सुनील दत्त साहब का आप कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं. सर, कुछ इसी प्रकार का उनका भी जीवन रहा जब हम बात करें तो कहीं ना कहीं आपके मन में ये दुविधा आई कि अभी मैं किसी और पक्ष में हूं और वो किसी और पक्ष में थे, तो इस कैरेक्टर को प्ले करने में ऐसी दुविधा आई? मेरी सोच कभी ऐसी होती नहीं है, नंबर वन. और दूसरी बात है, मेरे मन में सिर्फ एक ही दुविधा थी कि वो बहुत बड़े बहुत अच्छे इंसान थे. वो जो अच्छाई है वो क्या मैं पर्दे पे ला सकूं, कि यही दुविधा थी. सर, आप उनको बताइए ना किस्सा, वो चिट्ठी वाला एक. आप हैरान होंगे, बड़ा कॉस्मिक कनेक्शन मुझे लगता है.
2005 के अंदर 25 मई को मैं अमेरिका में मेरे रामा के शो कर रहा था और मैं यहाँ पे आया हुआ था. दीवाने हुए पागल फिल्म का कुछ पैचवर्क था और जो ललित होटल है ना वहाँ पे एयरपोर्ट के बगल में, वहाँ मैं गया सीधा लैंड होके और मैंने घर पे फोन किया स्वरूप को कि मैंने बोला मैं आ गया हूँ लेकिन मैं शूटिंग खत्म होने के बाद मैं घर पे आऊँगा. तो उन्होंने कहा कि हाँ वो दत्त साहब का कुछ लेटर आया हुआ है. मतलब किसका? बोलता सुनील दत्त साहब का. बोला मुझे क्यों खत लिखेंगे? बोलते नहीं तुम्हारी बर्थडे है वो विश. बोला मेरी बर्थडे 30 तारीख को, 5 दिन पहले क्यों लिखेंगे? तो बोलते नहीं उन्होंने खत लिखा है. मैंने बोला ठीक है. बाद में स्ट्रेट कट टू जब मैं इनके पास गया था 2 जनवरी को 2017 में उनके ऑफिस में बैठ के मैं नरेशन सुन रहा था तो स्वरूप का मुझे फोन आया था कि तुम्हारे ड्रॉअर के अंदर वो लेटर पड़ा हुआ है, दस साहब का क्या करें? बिकॉज आई हैड आस्क्ड टू गेट सम डॉक्यूमेंट फ्रॉम द ड्रॉअर. तो मैंने बोला अभी भी लेटर पड़ा हुआ है? तो एक कमाल का कनेक्शन था और वो लेटर मैंने दिखाया इनको कि दस साहब. नॉर्मली क्या होता है कि ऐसे बर्थडे विशेष वाले जो खत आते हो आप रखते हो फिर थोड़े दिन के बाद निकाल देते हो. ये 12 साल के बाद 2005 से लेकर 2017 तक वो खत पड़ा हुआ था मेरे ड्रॉअर में. एक कमाल का कनेक्शन है. मैं इसे क्या कहूँ, मेरी समझ में नहीं आता. ये था कनेक्शन कि दर्श साहब का रोल करना मेरी नसीब में होगा शायद. विनोद जी, रणवीर आपसे मेरा सवाल है. आपके राइट में स्ट्रेट, सॉरी आपके लेफ्ट. अभी रणवीर एक वीडियो आया है जिसमें ऋषि कपूर साहब काफी इमोशनल है देख के और उन्होंने नीतू जी से कहा है कि आई स्वेयर ये मुझे रणवीर नहीं लग रहा है. तो ये फिल्म भी फादर और सन रिलेशनशिप पे देखने के बाद आपको क्या रिएक्शन दिया उन्होंने और आपके लिए क्या इमोशनल मोमेंट रहा? पहले तो बिसाइड्स बी माय फादर ही इज आल्सो एन एक्टर आई रियली एडमायर एंड रिस्पेक्ट. तो जब राजू सर ने ये रिएक्शन रिकॉर्ड करके मुझे भेजा था, मैं उस वक्त कहीं और शूट कर रहा था. पापा कभी बोलते नहीं है मेरे चेहरे पे कि यू नो आपने अच्छा काम किया है. नॉट दैट आई एक्सपेक्टेड एंड ऑल, बट यू नो व्हेन यू हियर सच वर्ड्स कमिंग फ्रॉम हिम, नॉट ओनली बिकॉज ही इज माय फादर, बिकॉज ही इज एन एक्टर आई लव, यू नो इट वाज एन इनक्रेडिबल एक्सपीरियंस फॉर मी. यू नो इट रियली मूव्ड मी, इट मेड मी वेरी इमोशनल, बिकॉज एवरी फादर वॉन्ट्स द सन टू डू वेल, बट माई फादर इज वेरी केयरफुल कि वो ऐसे फ्री में कॉम्प्लीमेंट देंगे नहीं. यू नो वो हमें हमेशा कहते कि कसर रही, यू नो वर्क हार्डर. So this was a wonderful gift that Raju sir and Vidhu sir had sent me his video. Raju sir, आपसे एक सवाल है कि आपके फिल्में जब भी हमने देखी है उसमें आपका ह्यूमर हमेशा रहता है, एक ह्यूमर एंगल आप हमेशा जोड़ते हैं. इस फिल्म में एक मतलब जब हम कल्पना कर रहे थे तो ऐसा था कि संजय दत्त की लाइफ इतनी सीरियस रही है तो उस तरीके से ही पर्दे पे आएगी, लेकिन आपके मन में कहीं ये बात थी कि ह्यूमर जोड़ना भी जरूरी है फिल्म को एंगल, क्योंकि पहला जो टीजर आपने लाया है वो पूरी तरह से प्रेजेंट किया है तो ताकि ऑडियंस को ज्यादा अच्छी तरह से समझ में आए. देखिए हर फिल्म का डीएनए अलग होता है. कुछ फिल्म में ड्रामा होता है, कहीं इमोशंस होते हैं, कहीं लाफ्टर होता है, कुछ फिल्म में हर चीजों का एक मिश्रण होता है. तो मैं कहूंगा इस फिल्म में भी एक्चुअली अभिजात हमने एक कमेंट बनाया हुआ LCD कहते हैं उसे, कोशिश करो कि हर फिल्म में लाफ क्राय और ड्रामा हो पर उनकी मात्रा ऊपर नीचे हो सकती है. तो ये फिल्म मेरे हिसाब से इसमें ज्यादा ड्रामा और ज्यादा इमोशन है. ऐसा नहीं कि फन नहीं है, फन है डेफिनेटली है, मगर वो मात्रा ऊपर नीचे हो सकती है. तो आई डोंट थिंक हमको कंपेयर करना चाहिए कि हर फिल्म का. आप अगर मुझसे कहें कि PK क्या है तो मैं कभी नहीं कहूंगा कोई कॉमेडी फिल्म है. वो नहीं कॉमेडी फिल्म, वो भी एक बहुत बड़ी बात कह रही है. या इवन लगे रहो मुन्ना भाई फॉर दैट मैटर, उन सब में भी ह्यूमर होता है मगर देयर इज लॉट ऑफ ड्रामा एंड लॉट ऑफ अदर इमोशन. सो इस फिल्म में बहुत ज्यादा इमोशन है मगर ऐसा नहीं लगेगा कि आपको फन कम मिल रहा है. वो लास्ट सीन आपने देखा ही अभी, वो लैंडलाइन पे फोन किया. विनोद जी दिस साइड, विनोद जी टुवर्ड्स योर राइट. वुड इट बी राइट टू से दैट यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर चेंजिंग द इमेज ऑफ संजय दत्त? Because after you are the one who gave him MBBS, Munna Bhai MBBS, and all positive kind of characters, you know. ये सवाल तो आपको संजय दत्त से पूछना पड़ेगा. मैं इसका कोई जवाब ही नहीं दे सकता हूँ क्योंकि मैं जब फिल्म बनाता हूँ, कोई भी फिल्म बनाता हूँ या किसी फिल्म से भी एसोसिएट होता हूँ, तो मेरा पर्पस ये नहीं होता कि मैं इसकी कुछ इमेज सुधार दूँ, इसकी इमेज बिगाड़ दूँ, इसका ये कर दूँ. वो फिल्म से हो जाता है, हर फिल्म से हो जाता है. हाँ मैं समझता हूँ मुन्ना भाई MBBS से लेके उसका
हो सकता है आपने सवाल पूछा तो मुझे थैंक यू नोट कल भेज दे अगर वो सुने तो बड़ी मेहरबानी होगी. फूल भेज सकता है, कुछ वाइन भेज सकता है, कुछ. मैं तो एक्सपेक्ट करूंगा कि ये कुछ थोड़ा वायरल हो जाए उस तक ये सवाल पहुंच जाए तो शायद वो थैंक यू कर दे. नहीं रणबीर, वन क्वेश्चन. आप कहते हो मैं ठरकी हूँ, मैं रोमांटिक हूँ, मैं ड्रगिस्ट हूँ. ये नहीं है. नहीं मालूम है मुझे. ये विचार संजू है. संजू कैरेक्टर के लिए मैं बोल रही हूँ. ऑन रील आई एम कम्प्लीटिंग इट. So which one you enjoy? Romantic? Being romantic? Of course, being druggist must have been quite tough. Romantic, of course, because you are also romantic at heart. Yes, absolutely.